सबसे पहले आप सभी ड्राइवरों को नमस्कार, सभी जनता को नमस्कार, जो ड्राइवर की भैया सपोर्ट करता है उसको भी नमस्कार। आज की जानकारी वास्तव में ये सभी जानकारियों से हटके है। क्यों है हटके? क्योंकि आज के दिन, आज गर्मी भी बहुत ज़्यादा थी और आज के दिन 12:30 बजे 180 बाराती, वो भी 6 चक्का केवल एक ही ट्रक के अंदर बैठे थे, जिन्हें देखकर पुलिस वाले भी दंग रह गए। मैं बता दूं कि ट्रक में बारात जा रही थी जिसमें छत पर भी लोग बैठे थे और ट्रक को रेणुका तिहारे पर रोका गया। इसमें कुल 180 बाराती थे जो पाडलिया से सरोला जा रहे थे, जिनमें से 180 महिला और पुरुष थे और 60 बच्चे भी शामिल थे। यातायात पुलिस ने उन्हें यातायात थाने में लाकर पानी पिलाया। उसके बाद उन्हें कहा कि ये बिल्कुल गलत है। एक तो दोपहर के 12:30 बजे और साथ में 180 लोग, मतलब कि साथ में छोटे बच्चे भी शामिल थे। 180, वो भी 6 चक्का ट्रक के अंदर। 180 बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। उतने लोग सिर्फ एक ट्रक के अंदर बैठे थे और बारात लेके जा रहे थे। और दोपहर के 12:30 बजे फुल गर्मी का टाइम है, आप सभी को पता है। और इस गर्मी के अंदर, पूरी तपती दोपहर के अंदर 180 लोग जब सिर्फ एक 6 चक्का ट्रक के अंदर बैठ के जाते हैं तो क्या हाल होता है। और पीछे की साइड में सिर्फ तिरपाल लगा हुआ था, आपको वीडियो में सबसे पहले भी दिखाया था, और उसके ऊपर भी लोग खड़े थे, जिसके कारण क्या है कि ये गर्मी बहुत भयंकर थी और इसके अंदर कई लोगों को गर्मी लग भी सकती थी। लेकिन उन लोगों ने 180 लोग सिर्फ एक ही ट्रक के अंदर बारात ले जाना एक नामुमकिन था, उसे मुमकिन करना चाहा, वो बिल्कुल गलत था। और पुलिस वालों ने उन्हें समझाया और साथ में वहाँ पर कई देर रोके और उसके बाद उन्हें पानी पिलाया और उसके बाद वहाँ से कहा कि कुछ वाहन और साथ में लेके जाओ, सिर्फ एक ट्रक पर इतने लोग जाना गलत है। लेकिन चालान वैसा कुछ नहीं उनका काटा, लेकिन उन्हें समझाया कि ये बिल्कुल गलत है, आप 1-2 वाहन और साथ में लेके जाओ और उनमें चले जाओ, एक साथ इतने इकट्ठे मत जाओ। 180 बहुत ज़्यादा होता है। और आप सभी भाई भी अपनी राय जरूर देना, और नए हो तो भैया चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देना। जैसे ही नई जानकारी मिली तो आपका भाई सबसे पहले पहुंचाने की कोशिश करेगा। कोई भी नई अपडेट आई सबसे पहले पहुंचाने की कोशिश करूंगा। धन्यवाद।